सो हे गाइस, वेलकम टू माय न्यू वीडियो। आज हम रिव्यू करेंगे इंटेक्स TW13501 टावर वूफर का, जो कि टोटल 140 वाट का है, 2.2 है, 70 वाट का एक टावर है, 70 वाट का एक टावर दूसरा टावर है। काफ़ी अच्छा क्लीन साउंड है, बढ़िया है। और अगर आप छोटी पार्टी में अपने घर में यूज करना चाहते हैं, एज अ होम थिएटर भी आप इसको यूज कर सकते हैं। काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, जिसमें आपको मिलेगा पूरे 70 वाट के 2 टावर मिलेंगे और ब्लूटूथ मोड है, FM मोड है। इसके पीछे आपको 2 माइक भी मिलता है, यहाँ पे माइक होल्डर है। ये आपको ऐसे 2 माइक मिलेंगे, दोनों वायरलेस हैं। इन दोनों में आपको बैटरी इंजेक्ट करना है। बैटरी इंजेक्ट करने के बाद ये आप यूज कर सकते हो। अब हम बात करते हैं इसके साउंड के ऊपर। यहाँ पे आपको ये 2 स्पीकर मिलेंगे, एक इधर और एक इधर, ये 2 स्पीकर मिलेंगे आपको। उसके बाद नीचे की साइड आपको छोटा छोटा 2 ट्विटर मिल जाएगा, इन दोनों साइड देख सकते हो आप। और जो इसका मेन है, जहाँ से बेस हमारा रिलीज होता है, वो देख सकते हो, इधर है। यहाँ से बेस रिलीज होता है और ये उसका एयर पास करने के लिए। दोनों टावर में सेम है। अब हम बात करते हैं इसके स्पीकर क्वालिटी की। चलो चेक करते हैं साउंड क्वालिटी कैसी है। अभी वॉल्यूम पूरा फुल नहीं किया है और अब हम वॉल्यूम फुल करते हैं। भाई साहब, एक नंबर का साउंड है सच में। बेस, आवाज़, सब कुछ एक नंबर। तो अभी आपने साउंड सुना, बहुत ही अच्छी आवाज़ है इसकी। बेस भी अच्छा है, ट्रेबल भी अच्छा है, सारे वोकल्स भी अच्छे से सुनाई देते हैं। और फुल वॉल्यूम करने के बाद भी इसमें डिस्टॉर्शन बहुत ही कम देखने को मिलता है। बेस उभर उभर के बाहर आता है, सारे आवाज़ भी अच्छे से आते हैं। ऐसा नहीं होता कि बेस के चक्कर में आवाज़ दब जाए। सब बहुत ही अच्छा है। और अगर आप इसे लेना चाहते हो, मॉडल नंबर है TW13501। ये मैंने ऑफलाइन लिया था पूरे 8,500 रुपये का। जी हाँ, पूरे 8,500 का ये मुझे पड़ा था ऑफलाइन। ये ऑनलाइन मैंने बहुत ढूंढा, मुझे नहीं मिला था। ऑफलाइन मिल गया था, इसलिए मैंने ले लिया। काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। अगर आप भी लेना चाहते हो तो बिल्कुल आप इसके लिए जा सकते हो। एक नंबर का वूफर है, मैं कहूँगा वर्थ इट है। थैंक यू सो मच वीडियो को देखने के लिए। बहुत बहुत धन्यवाद। कृपया करके अपना प्यार बरसाइए और इस वीडियो पे सिर्फ 5 लाइक कर दीजिए, बहुत खुशी होगी। थैंक यू सो मच।